नगर पालिका कर्मचारी चाहे लाख दावे करें, लेकिन 10 मिनट की बारिश में नगर पालिका की पोल खोलकर रख दी। आसपास की दुकानों में भी पूरी तरह पानी भर गया। दुकानदार अपनी दुकान बंद कर अपने घर चले गए। पड़ोसी लोगों का कहना है कि अभी कुछ समय पहले लाखों रुपए पुलिया में लगाए हैं, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं। नगर पालिका में लाखों के बिल बन जाते हैं, लेकिन नालों की सफाई नहीं होती। नगर पालिका के अधिकारियों से बात करने की कोशिश की तो वे एक दूसरे पर टालने में लगे रहे। क्या नाम है? मोहम्मद असलम। असलम, क्या है ये पानी? इतना पैसा लगा दिया सरकार ने, जब भी पानी भर जावे दुकानदार बेचारे ऐसे पड़े बेचारे, और तमाम पानी पानी पुलिया का कोई फायदा ना हुआ। दुकानों में भी पानी चला गया। दुकानों में पानी चला गया है ना, सब कदम पूरी मार्केट बंद पड़ी है, पूरी मार्केट। लेटेस्ट न्यूज देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।